के हुआ कबूतर आज गाइस बहुत प्यासे रह गए। मैं सबसे पहले लॉफ्ट में आता हूँ, लॉफ्ट का ताला खोलता हूँ, उसके बाद आसपास से उसका सामान हटाता हूँ, लॉफ्ट को खोलने लगता हूँ, फिर कबूतरों को बाहर निकालने लगता हूँ। गाइस देखिए कबूतर कितनी खुशी से बाहर आता है और कबूतर होते हैं काफी भूखे, और मैं डालता हूँ उनको बढ़िया से एकदम दाना। देखिए किस तरीके एकदम ओरिजिनल दाना, और उसके बाद ये दाना खाने लगते हैं। फिर मैं पानी लेकर आता हूँ। गाइस देख सकते हैं कितना प्यासा लल्लू लाल, और पानी बहुत शौक से पीने लगता है। ये पानी दाना खाने लगते हैं, जब तक मैं लॉफ्ट में जाकर इनके अंडे और बच्चे चेक करने लगता हूँ। गाइस ये देखिए अंडे रखे और इधर बच्चे भी रखे, गाइस देख सकते हैं। और उसके बाद थोड़ी देर बाद हम अपने कबूतरों को बंद करने के लिए चल देते हैं, और इनको अंदर करने के बाद मैं लॉफ्ट बंद कर देता हूँ। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।